एयरपोर्ट पर एक हवाई जहाज कई दिनों से रखी हुई थी। एक तोता उस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है और कुछ दिनों में अंडों से नन्हे चूजे निकलते हैं। तोता खुश था। एक दिन तोता दाना लेने जाता है, तभी अचानक हवाई जहाज उड़ जाती है और काफी दूर उड़ जाती है। फिर तोता आता है और देखता है कि हवाई जहाज वहां नहीं होती है। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगती है। हवाई जहाज जा चुका था। तोता उदास वहीं एक पेड़ पर बैठ होता है। तभी वही हवाई जहाज उसी एयरपोर्ट पर वापस आई। तोता खुश हो गया। फिर तोते ने अपना घोंसला पेड़ पर बना लिया। फिर तोता रोने लगा। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।